पास एक खाने का ऑर्डर आया है KFC से और एड्रेस हम ही लोगों का पड़ा है, पर हम लोगों में से किसी ने ऑर्डर नहीं किया है ये कि नंबर जो है वो इनवैलिड जा रहा है। खाना है गरम गरम मन कर रहा है कि खा लें। और हम लोग सब वेजिटेरियन है, पर जो आया है वो वेज आया है KFC से। मतलब किस्मत चमकी है कि क्या हुआ, आधी रात में सोचो वेज खाना KFC से। मम्मी हमको खाने नहीं देंगी क्योंकि हो सकता है उसमें जहर हो। चुप रहो। अब यही सोच रही हो ना, क्यों नहीं खाने दे रही हो यार? नहीं खा रहे हैं यार, दुख हो गया। अब अभी दाल चावल होता तो ना बोलते हम। कहते अरे हाँ जहरी होगा, पर अब भाई बढ़िया है मटेरियल तो मन कर रहा है खाने का। हो सकता है उसमें सही में जहर हो। अरे मैं पहले थोड़ी खाता, मैं इनको हल्का सा खिलाता फिर मैं 1 घंटा इन पे नजर रखता, अगर कुछ ना होता इनको तब मैं खाता।